हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर आपको दोस्तों iOS 18 के अपडेट के ऊपर आपको स्पीकर्स में काफ़ी सारी प्रॉब्लम आ रही है कि आपके अपडेट करते ही आपकी लो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको कि ये प्रॉब्लम किस तरह से फिक्स कर सकते हो बताना इस वीडियो में। मेरे पास है दोस्तों आईफोन 11, इसको मैंने गलती से अपडेट कर लिया iOS 18 के अपडेट। अभी मैं पछता रहा हूँ बहुत ज़्यादा, क्योंकि मुझे लो साउंड की प्रॉब्लम भी देखने को मिल गई और भी काफ़ी सारे बग्स लैगिंग इशू काफ़ी सारे देखने को मिल गए। और मुझे एक मेजर प्रॉब्लम देखने को मिली, जो कि मेरे केस में यहाँ पर चार्जिंग मेरा फ़ोन काफ़ी सारा स्लो होने लग गया। जब तक मैं स्टेबल वर्जन नहीं आ जाता तो मैंने इसको जल्दबाजी में इसको जब मैंने अपडेट कर लिया है, जो कि मैं जो है अभी गलती करके बहुत ज़्यादा पछता रहा हूँ। आपको ये प्रॉब्लम कैसे फिक्स करनी है, क्योंकि मैंने लो साउंड की प्रॉब्लम है वो दोस्तों बड़े आराम से फिक्स कर लिया अपने घर पे ही, अपने किसी भी मार्केट वगैरह में बिना जाकर। आपको ये फिक्स कैसे करनी है बताता हूँ इस वीडियो में। उसके लिए आपको चाहिए एक जो है आपका टूथब्रश होगा, जो कि आपको घर में देखने को मिल जाएगा। देन आपको ये दूसरे नंबर है सेफ्टी पिन, ये भी आपको जो है घर में देखने को मिल जाएगी। अगर आपके पास सेफ्टी पिन नहीं अवेलेबल, आप अपनी कोई भी टर्बन की हमारी पिन होती है, पग पिन हम जिसको बोलते हैं, वो आप ले सकते हो, या फिर कोई भी ब्रेक्स या जो भी हमारी जो है मशीन की जो हमारी टेलर मशीन होती है उसमें आपको जो भी सुई होती है वो आप दोस्तों ले सकते हो। आपको ये प्रॉब्लम कैसे फिक्स करनी है बताता हूँ इस वीडियो में। सबसे पहले आप अपने जब भी टूथब्रश लोगे तो इसको आप पेट्रोल में डिप कर लो, या फिर अपने जो है किसी भी एसीटोन या फिर कोई भी नेल पॉलिश रिमूवर जो भी हमारा होता है उसमें आप इसको डिप कर इसको एक बार जो है अपने स्पीकर्स को जो है अच्छे तरीके से क्लीन कर लेना। माइक भी आप कर सकते हो, क्योंकि उनको माइक भी लो साउंड की प्रॉब्लम आ जाती है। इसको आपको जो है बहुत अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना है। देन उसके साथ में आपको जो भी हमारा एयर स्पीकर होता है उसको भी आपको जो है बहुत ही ज़्यादा नीट एंड क्लीन से आपको जो है बहुत ज़्यादा टाइम लगाकर एक तरह से जल्दबाजी में ना करना है, क्योंकि आपका स्पीकर फट ना जाए। आपकी जो भी हमारी जाली होती है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं आपको फोकस करके दिखाऊँ, अगर आपको जहाँ पर देखने को मिल जाए तो ये हमारी जाली फट ना जाए। आपको यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना है। उसके बाद जो भी आपके पग, अगर आपके पास पग पिन है या फिर कोई भी है, जैसे कि नॉर्मली मेरे पास यही है, तो इसको आपको जो है अभी आप जब भी आप लाइट में करोगे तो आपको यहाँ पर जो भी डस्ट वगैरह होगी वो आपको देखने को मिल जाएगी अपने स्पीकर्स के ऊपर। आपको इसको जो है बड़े आराम से नॉर्मली जो है स्लो जो आपको स्लो स्पीड में आपको जो है बहुत ही ज़्यादा इसको जो है क्लीन कर लेना। जो भी आपकी डस्ट वगैरह की उसको आपको जो है फुल बाहर निकाल लेना है। देन आपके किसमें ये जो है जो भी लो साउंड की प्रॉब्लम है वो इन दोनों के साथ ही जो है फिक्स हो जाएगी। उसके बाद आपके एक सेटिंग्स पे आता हूँ, जस्ट आप सिंपली सेटिंग्स में आ जाना। देन आपको यहाँ पर म्यूजिक का सेक्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐप्स में आप जाओगे, यहाँ पर आपको म्यूजिक का सेक्शन देखने को मिल जाता है। और जस्ट वेट एंड होल्ड डाउन। यहाँ पर म्यूजिक का सेक्शन देखने को मिल जाता है, उसमें हमको एक EQ की ऑप्शन देखने को मिल जाएगी, इक्वलाइजर की। यहाँ पर आप देख सकते हो इक्वलाइजर की हमको ऑप्शन देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको जिसको जो है लेट नाइट के ऊपर जो है आपको सेक्टर कर लेना है, ताकि जो आपकी 50 या फिर 60% आपकी पहले वॉल्यूम होगी, 40 या फिर 50% आपकी जो है अभी जो वॉल्यूम हो जाएगी इस सेटिंग्स करने के बाद। गाइस, आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। अगर वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। गाइस, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक्स सो मच।